अभी मजा आएगा ना भिड़ो। मुझे ना बहुत जोर से हगा आया, हगा हगा, तो हगने का जगह कहाँ मिलेगा? हाँ, हगने का जगह मालूम नहीं, पोटी टट्टी आया था। मालूम नहीं है। अरे अरे अरे, आप नाराज मत होइए। बड़ा हरामी। खराब हो जाएगा। मैं माँ अम्मा बहन पे आ जाऊंगा। मैं इनकी बताया इनकी ना अम्मा बहन पे आ अंकल। जाऊंगा। वो क्या लो